Hello student, how are you having all? Today we have to learn subject maths, chapter 1, integers and exercise 1.1, page number 4 and 5. Example number 4, a plane is flying at the height of 5000 meter above the sea level. Look at this figure, sea level, se wo kitni height pe hai? 5000 meter at a particular point, that means this point is denoted a particular point. It is exactly above a submeter floating 1200 meter below the sea level. A submarine exactly particular point kitne meter hai? 1200 meter below the sea level, that means a sea level, and exactly particular point, that means exactly particular point about the flight 5000 meter and below the submarine 1200 meter. So what is the vertical distance between them? What is a vertical distance? That means ye jo distance hai wo kya hai? Vertical distance, that means flight or submarine ka vertical distance. That means ye distance hai wo hame find karna hai. That means hame kya karna padega? Total karna padega. Yani ki answer aayega 5000 plus 1200. So 5000 plus 1200 is equal to 6200 meter. Answer kya aayega? 5000 meter plus 1200 meter is equal to kya aayega? 5000 plus 1200 is equal to 6000. Addition karna hoga. Okay, simply addition karna hoga. Question number kya tha? Question number 4, aapko sentence likhna hai. Sentence aap write down kar sakte ho ki a plane is flying at a height 5000 meter above the sea level at a particular point. Yani ki addition ka hi sum hoga. 5000 plus 1200, so 5000 plus 1200, 6200 meter. Okay, vertical distance, that means total distance hi find out karna hai. Okay, then after hum next topic learn karenge page number 9, this topic multiplication of integers, page number 9. Kaun sa topic learn karenge? Multiplication of integers. Okay, topic kaun sa hai? 1.4, multiplication of integer. So multiplication of integers, first example, minus 1 multiply by 5. First of all, simple multiplication karna hai. So answer aayega 5 1 za 5. Ab hume kya number 1 minus hai aur 5 positive hai. So यहाँ पे दो नंबर में से वन नंबर नेगेटिव है, दो नंबर में से वन नंबर नेगेटिव है. सो आंसर क्या आएगा? -5. अगेन आंसर क्या आएगा? -5. -1 मल्टीप्लाई बाय 5, सो आंसर क्या आएगा? -5. ओके, दो नंबर में से अगर वन नंबर नेगेटिव हो, सो आंसर नेगेटिव होगा. ओके, यहाँ पे टू नंबर से -1 and 5, और टू नंबर में से वन नंबर नेगेटिव है, -1 नेगेटिव है, सो आंसर आएगा -5. सेकंड एग्जांपल, अगर आप 2 मल्टीप्लाई बाय -5. फर्स्ट ऑफ ऑल सिंपल मल्टीप्लिकेशन, 2 5 ज़ा 10. ओके, और यहाँ पे 2 नंबर है, सी दैट 2 and -5, और दोनों में से 1 नंबर नेगेटिव है, सो आंसर -10 आएगा. ओके, मल्टीप्लिकेशन में दो डिजिट में से अगर दो नंबर में से अगर वन नंबर नेगेटिव हो, सो आंसर नेगेटिव आएगा. नंबर थर्ड, फॉर एग्जांपल -4 मल्टीप्लाई बाय -3, सो 4 3 ज़ा, फर्स्ट ऑफ ऑल सिंपल मल्टीप्लिकेशन, 4 3 ज़ा 12. ओके, 4 3 ज़ा 12, एंड यहाँ पे कितने नंबर है? दो नंबर है, और दो नंबर नेगेटिव है, सो -, वी गेट प्लस, -, वी गेट प्लस 12, -, वी गेट
प्लस 12, ओके। यहाँ पे दो नंबर है माइनस 4 एंड माइनस 3, एंड दोनों नंबर नेगेटिव है, माइनस 4 एंड माइनस 3 दोनों नंबर नेगेटिव है, सो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा। नंबर फोर्थ, माइनस 2 मल्टीप्लाई बाय माइनस 4 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3, माइनस टू मल्टीप्लाई बाय माइनस 4 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3। सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव टू डू इट सिंपल मल्टीप्लीकेशन, 2 4 8 एंड 8 3 24, आंसर इज 24, 2 4 8 एंड 8 3 24। अब साइन के बारे में, माइनस माइनस वी गेट प्लस, माइनस माइनस वी गेट प्लस। यहाँ पे दो नंबर है, हमने यहाँ पे देखा कि दो नंबर है और नेगेटिव होगा तो क्या हो जाएगा, प्लस। तो ये दो नंबर माइनस माइनस होके प्लस हो गया, और ये वन माइनस नंबर रिमेनिंग है, सो आंसर आएगा माइनस। ये दो नंबर का माइनस माइनस प्लस हो गया, बट ये माइनस थ्री रिमेनिंग है, ये माइनस साइन रिमेनिंग है, सो यहाँ पे आएगा माइनस 24, ओके। नंबर 5, माइनस 2 मल्टीप्लाई बाय माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3 मल्टीप्लाई बाय माइनस 5। फर्स्ट ऑफ ऑल डू इट अ सिंपल मल्टीप्लीकेशन, 2 1 2 2 1 2 एंड 5 3 15, 2 1 2 एंड 5 3 15, सो 15 2 13। अब साइन देखेंगे, माइनस माइनस वी गेट प्लस, माइनस माइनस वी गेट प्लस। हमने यहाँ पे देखा कि दो नंबर है और दोनों नेगेटिव है, सो ये माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस। सो यहाँ पे माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, और ये माइनस 3 माइनस 5, ये भी दो नंबर है और ये दोनों नंबर नेगेटिव है, सो माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया। दैट मीन्स आंसर क्या आएगा, प्लस। माइनस माइनस वी गेट प्लस एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस, दैट मीन्स सारे साइन माइनस। यहाँ पे माइनस कितने साइन है, माइनस कितने साइन है, माइनस 1 2 3 4। यहाँ पे ये नंबर, यहाँ पे कितनी माइनस साइन है, 4 साइन है, सो 4 साइन है, सो आंसर क्या आएगा, पॉजिटिव। लुक एट दिस, यहाँ पे 1 साइन है, सो 1 साइन है, माइनस साइन कितनी है, 1, सो आंसर नेगेटिव। माइनस साइन कितनी है, 1, दैट मीन्स 1 नंबर में 2 और माइनस 5 दो नंबर में से 5 में नेगेटिव साइन है, दैट मीन्स 1 नंबर में साइन नेगेटिव है। यहाँ पे माइनस साइन कितनी है, माइनस 4 एंड माइनस 3, सो माइनस कितनी साइन है, 2। यहाँ पे माइनस साइन कितनी है, माइनस 2 माइनस 4 माइनस 3, कितनी साइन है, माइनस 3 साइन है, सो आंसर क्या आया, नेगेटिव। सो 1 साइन आंसर नेगेटिव, 1 साइन आंसर नेगेटिव, 2 साइन 2 टाइम्स साइन है, माइनस माइनस 2 टाइम्स है, सो माइनस माइनस प्लस हो गया, सो 2 टाइम्स साइन है, सो आंसर पॉजिटिव। या और यहाँ पे साइन कितने टाइम्स है, 3 टाइम्स है, सो आंसर नेगेटिव। और यहाँ पे साइन कितने टाइम्स है, 1 2 3 4, 4 टाइम है, सो आंसर पॉजिटिव। सो लुक एट दिस, 1 साइन और 3 साइन, 1 साइन में आंसर नेगेटिव आया और 3 साइन में आंसर नेगेटिव आया, और यहाँ पे 2 साइन और 4 साइन में आंसर क्या आया, पॉजिटिव आया। दैट मीन्स अगर साइन ऑड नंबर में हो, अगर साइन ऑड नंबर में हो, दैट मीन्स 1 3, द 5 5 7 9 11, .. अगर साइन ऑड नंबर में होगी तो आंसर नेगेटिव आएगा, और साइन इवन नंबर में होगी 2 4 6 8 10, .. तो आंसर पॉजिटिव आएगा। एक एग्जांपल ले देते हैं, फॉर एग्जांपल नंबर सिक्स, माइनस 1 मल्टीप्लाई बाय माइनस 2 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3 मल्टीप्लाई बाय माइनस 4 मल्टीप्लाई बाय माइनस 5। फर्स्ट ऑफ ऑल डू इट अ सिंपल मल्टीप्लीकेशन, 1 2 2, 3 4 12, ओके, 1 2 2 एंड 3 4 12। सो हम यहाँ पे कर सकते हैं 5 2 5 नंबर है ना, 5 2 10, 10 मल्टीप्लाई बाई 12, सो आंसर 120 आएगा। आप मल्टीप्लीकेशन कर लेना, 1 2 2 2 3 6 6 4 24 एंड 24 5 120। अब साइन, यहाँ पे साइन कितने हैं, माइनस साइन कितने टाइम्स है, 1 2 3 4 5, 5 टाइम्स है, सो 5 टाइम्स है, सो आंसर क्या आएगा, नेगेटिव। हम अगेन चेक कर लेते हैं, ये माइनस माइनस क्या हो गया,
प्लस हो गया, माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस हो गया, क्योंकि हमने यहाँ पे देखा कि माइनस माइनस दो नंबर है और दोनों नंबर नेगेटिव हो सो माइनस माइनस प्लस हो जाता है। यहाँ पे भी दो नंबर है माइनस फोर माइनस थ्री, माइनस थ्री माइनस फोर क्या हो जाएगा प्लस, दैट मीन्स ये दो नंबर हो गए प्लस हो गया और ये दो नंबर हो गए माइनस माइनस साइन प्लस हो गया, दैट मीन्स वन माइनस साइन रिमेनिंग है। सो आंसर माइनस 120। ओके, सो मैंने आपको कहा कि साइन अगर आपकी इवन नंबर सॉरी ऑड नंबर में होगी तो आंसर नेगेटिव आएगा। लुक एट दिस, साइन यहाँ पे फाइव टाइम्स है, वन टू थ्री फोर फाइव, सो आंसर नेगेटिव आया। फॉर एग्जांपल माइनस वन मल्टीप्लाई बाय माइनस टू मल्टीप्लाई बाय माइनस फोर मल्टीप्लाई बाय माइनस फाइव एंड मल्टीप्लाई बाय माइनस सेवन एंड मल्टीप्लाई बाय माइनस एट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल डू इट अ सिंपल मल्टीप्लीकेशन। ओके, सो वन टू जा टू एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस टू, फोर फाइव जा ट्वेंटी एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस ट्वेंटी एंड सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस फिफ्टी सिक्स। सो टू ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई टू तो फोर्टी होगा, ट्वेंटी मल्टीप्लाई बाई टू क्या होगा अगेन फोर्टीन, सो फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई बाई फोर्टीन, फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई बाय फोर्टीन, सो फिफ्टी सिक्स मल्टीप्लाई बाय फोर्टीन, सो फोर ही लेंगे, सिक्स फोर ज़ार ट्वेंटी फोर, नंबर टू कैरी फॉरवर्ड, फाइव फाइव फोर ज़ार ट्वेंटी एंड ट्वेंटी प्लस टू ट्वेंटी टू, सो आंसर आया 224 और साइन क्या आएगी पॉजिटिव, बिकॉज यहाँ पे टू नंबर हो के साइन क्या हो गया पॉजिटिव, माइनस माइनस प्लस, माइनस माइनस प्लस, माइनस माइनस प्लस, दैट मीन्स यहाँ पे माइनस साइन कितने टाइम्स है, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स, सिक्स टाइम है। मैंने आपको कहा कि अगर आपकी साइन, अगर आपकी साइन इवन नंबर में होगी तो आंसर क्या आएगा पॉजिटिव, अगर आपकी साइन ऑड नंबर में होगी सो आंसर क्या आएगा नेगेटिव। ओके, सो एक्सरसाइज 1.3 एंड क्वेश्चन नंबर वन, ईट फाइंड ईच ऑफ द फॉलोइंग प्रोडक्ट, एक्सरसाइज 1.3 एंड क्वेश्चन नंबर वन। सो क्वेश्चन नंबर वन, फर्स्ट एग्जांपल थ्री मल्टीप्लाई बाय माइनस वन, सो थ्री वन ज़ा थ्री एंड द हमारे पास दो नंबर है थ्री एंड माइनस वन और वन नंबर नेगेटिव है सो आंसर माइनस थ्री। नंबर बी आप डू इट कर सकते हो, नंबर सी माइनस ट्वेंटी वन मल्टीप्लाई बाय माइनस थर्टीन, फर्स्ट ऑफ ऑल डू इट अ सिंपल मल्टीप्लीकेशन, सो ट्वेंटी वन थ्री ज़ा सिक्सटी थ्री एंड लास्ट ज़ीरो एंड माइनस माइनस वी गेट प्लस सिक्सटी थ्री। ओके, सो आप क्वेश्चन वन कंप्लीट कर सकते हो, सो ये आपका होमवर्क है। ओके, सो नेक्स्ट वीडियो में हम क्वेश्चन टू के साथ मिलते हैं। ओके, थैंक यू।